हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राजेश यादव है और मेरी कंपनी का नाम एडी सॉल्यूशन है। हम लोग सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं बॉन्डिंग से रिलेटेड। बेसिकली किसी भी सरफेस को बॉन्ड करना हो और प्रोडक्ट लाइक जैसे आप वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग की रिप्लेसमेंट हम लोग देते हैं। जहाँ पर भी आपको दो पार्ट को मैच करना हो तो दो पार्ट अलग अलग हो सकते हैं, अलग अलग मेटल के हो सकते हैं। जैसे दोनों एल्यूमिनियम के हैं, आप एल्यूमिनियम मेटल भी कर सकते हैं, प्लास्टिक भी कर सकते हैं, वुड भी कर सकते हैं। तो उसके अलग अलग एडेसिव्स हैं जो डिपेंड ऑन योर सरफेस काम करते हैं। मेरे कस्टमर की रिक्वायरमेंट बेसिकली क्या है, वो सोलर पैनल्स बनाता है और उन सोलर पैनल को हैंग करने के लिए इस टाइप के क्लिप यूज़ करता है जो कि वो रूफ पे लगाता है नॉर्मली। अब क्या होता है, जब वो रूफ पे लगाता है तो यहाँ से जब ड्रिल मारता है तो यहाँ से पानी आने का रास्ता बन जाता है। आफ्टर सम टाइम वो छत से नीचे पानी आने लगता है, तो जिसकी वजह से कस्टमर को प्रॉब्लम होती है। और कस्टमर चाहता है कि प्रॉब्लम ना हो, मुझे कुछ ऐसा कर दो जो ड्रिल को हटा दिया जाए, स्क्रू ना करना पड़े इसमें। तो मैंने उसके इस एप्लीकेशन को करने के लिए 3M का एक एडेसिव है जो चूज़ किया, इसलिए ये स्ट्रक्चर स्ट्रेंथ देता है और जो टेम्परेचर वाइज -30 +90 तक ही काम करता है। जो वेदर की जितनी भी कंडीशन हैं सारी कंडीशन को ये प्रोडक्ट झेलता है। हाई स्ट्रेंथ प्रोडक्ट है और क्यूरिंग टाइम इसका थोड़ा कम और जल्दी क्योर होता है। तो मैं अब आपके सामने इन दोनों प्रोडक्ट को बॉन्ड करके दिखाता हूँ कि ये कैसे बॉन्ड होंगे। ये बेसिकली एडेसिव है 3M का, ये आपका कस्टमर का एप्लीकेशन है इस टाइप। हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था, ये जो पार्ट मैंने बॉन्ड किया था एडेसिव से, अब ये आफ्टर 12-15 घंटे के बाद टोटली क्योर हो चुका है। और अब मैं आपको इसकी स्ट्रेंथ दिखाना चाहूँ तो ये प्रोडक्ट मैंने अपनी पूरी स्ट्रेंथ लगा दी है पर नहीं निकल रहा है किसी भी फोर्स पे। चाहे मैं इस पर पील स्टैंड लगा रहा हूँ, चाहे मैं इस पर टेंसाइल लगा रहा हूँ, तो बेसिकली इसकी स्ट्रेंथ आ गई है। अभी 24 आवर्स होने के बाद ये स्ट्रेंथ और बढ़ जाएगी। तो अगर टेक्निकली मैं कहना चाहूँ तो अप्रॉक्स 1500-2000 PSI के आसपास की इसकी स्ट्रेंथ आती है, डिपेंड ऑन द एडेसिव कौन सा हमने चूज़ किया। तो अब जो कस्टमर है उसके लिए एक सिंगल असेंबली है, इसमें कहीं पर भी उसको रिवर्ट करने की जरूरत नहीं है। ऑपरेशनल टोटली होल है इसके अंदर, कहीं रिवर्ट करने की जरूरत नहीं है। ये कोई वाइब्रेशन नहीं है इसके अंदर, हमने इसको ड्रिल नहीं किया तो इसके अंदर वो रस्टिंग और जंग लगने के चांसेस इसमें ख़त्म हो गए। मैंने जैसा बताया था कि ये वेदर प्रूफ एडेसिव है तो इसको किसी भी वेदर का कोई असर नहीं होगा। -20 +90 का टेम्परेचर ही लेता है प्रोडक्ट। इसके अकॉर्डिंग डिफरेंट भी हैं, जो टेम्परेचर वाइज प्लस भी आते हैं और माइनस भी आते हैं। तो आपकी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग हम प्रोडक्ट चूज़ कर सकते हैं। तो कभी आपको इस टाइप की एप्लीकेशन हो प्लीज़ आप हमें कॉल